6, 5, 4, 3, 2, 1. Your time's up. Kitna time hua? I don't know. Ye AC remote hai actually. Guys, can we please start the episode? अबे सोफिया, क्या फर्क पड़ता है यार, वीडियो के टाइटल में 50 शेड्स फ्रीड लिखा है। क्या ये वीडियो कैरी भाई के वीडियो से भी ज्यादा वायरल होने वाला है, देख लेना। Hello and welcome to Behan's Planning Work From Home Edition. A review show by the women, of the women, but definitely not only for the women. And today we'll be reviewing 50 Shades Freed, which is a movie by the sex, of the sex, and definitely for the sex. 50 Shades Freed is the third and last movie of this franchise. Which is basically porn, except that there is a story which isn't I'm a pizza ke paise kaise dungi? Kyunki hamara hero itna zyada macho hai, wo ladki ko paise dene hi nahi dega, you know? Kabir Singh, but make it Caucasian. Wow. This macho man is Christian Grey, played by Jamie Dornan. Actually, scratch that. It's played by Jamie Dornan's abs. And his bandi is Anna Steele, played by Dakota Johnson. Hey, आपको क्या लगा आपके अरमान पूरे होने वाले हैं? What? दिमाग निकाल लो गटर से, ठीक है? YouTube पे हो आप. Anyway, talking about the movie. Bandi and Macho Man, just after dating for 2 months, decide to get married. When he promises to love her in bed, trust her only in bed, and respect her not in bed also. And then comes a montage of their honeymoon, which is just shots of them being Ambani AF. Private plane khareed liya, batao. Cycling, kyunki sex can't be the only exercise. Opera kaun dekhta hai honeymoon pe yaar. Then they have sex because Mr. Grey catches his wife sunbathing topless. And he has to punish her now. This marriage makes no sense. I know, right? ये कैसी punishment है यार? किसी भी healthy marriage में, जैसे कि मेरी marriage में, या मेरा पति अगर गुस्सा होता है, तो वो TV का remote छुपा देता है। हिंकी। Anyway, घर लौटने के बाद उनके बीच में ये conversation होती है। You do want to have kids someday, right? ये सारी बातें ना शादी से पहले होती है, okay? यार 2 महीने में 100 बार sex कर चुके हो, तब भी discuss कर सकते थे कि baby, अगर condom फट गया तो क्या plan है? लेकिन हमारे मिस्टर ग्रे भी ना एक्सपायर्ड पालक पनीर से ज्यादा टॉक्सिक हैं। इतना स्मूथ जवाब देते हैं, जस्ट लुक एट इट प्लीज सी। आई एम नॉट रेडी टू शेयर यू विद एनीवन। ये सुन के एना की ओवरीज मेल्ट हो गई। बहुत अच्छी बात है, ना रहेंगी ओवरीज ना बनेगा बच्चा, जे बात। पर हमारे मिस्टर ग्रे भैया भी कम टिकटॉक के ओवर पोजेसिव लवर जैसे नहीं है। ही लिटरली बार्जेस इनटू अ वर्क मीटिंग दैट एना हैज। आई ट्राइड ईमेलिंग यू, देयर इज नो एनास्टेशिया ग्रे एट एसआईपी। He literally barges into her office because she hasn't changed her second name on her email ID. More solitary. Grey bhai saab insist karte hai ki Anna apna surname change kar le, but when she gives valid arguments like I need to have my own identity here. He says this. Why does it matter what you call yourself? Who gives a shit what people think? Abhi chill gossip, you give a shit. Kaisa insaan hai yaar ye? Christian bhai saab le jate hain Anna ko unka naya ghar dikhane ke liye jahan pe unki mulaqat hoti hai architect Jia se. This location is perfect. Jia ek Indian relative ki tarah chip ho jati hai, par ye na Anna bhi kuch kam nahi hai. Please stop speaking to my husband as if I weren't here. Wow yaar, what confidence. Mere se to kabhi aise confrontations ho hi nahi pate hain. Mujhe sare comebacks 10 saal baad yaad aate hain. I have bigger balls than you do. Why don't you suck my dick then? Jia ki of course phat leti hai aur wo architecture chhod kar satsang join kar leti hai. That is not true, but kya hi farak padta hai. Jia ka itna hi role hai, she is inconsequential to the script. Aur iske baad hota hai ek theek thaak car chase sequence. उसके बाद एना इतनी हॉर्नी हो जाती है कि वो गाड़ी में ही सेक्स कर लेती है। क्या हाई बजट फोर प्ले है, हम तो बस राजमा की खुशबू से ही टर्न ऑन हो जाते हैं। Anna is attacked by someone in her house. मतलब इतनी तगड़ी सिक्योरिटी होने के बावजूद कोई बालकनी के रास्ते से आपके घर में घुस आया है, हाँ? इससे अच्छी चौकीदारी तो मेरी पड़ोसी आंटी कर लेती है, अभी भी है। हाँ आंटी, नेटफ्लिक्स की शूट कर रही हूँ आज, नहीं यूट्यूब पे आएगा। अटैक की खबर सुनते ही ग्रे भाई साहब तुरंत घर पहुंच जाते हैं और तुरंत एना पर गुस्सा हो जाते हैं। यार ये कितना पेनफुली डम्ब इंसान है यार, इसको कोई बादाम के बिस्किट खिलाओ। थप्पड़ चप्पल मार। अब देखिए ग्रे भाई साहब गुस्सा हुए हैं तो पनिशमेंट भी होगी, व्हिच लीड्स टू अनदर सेक्स सीन, व्हिच आई मीन इफ आई हैव टू गिव एन ओपिनियन I approve. Yeah, I hate everything that the movie represents and stands for, but this scene is kind of hot. मेरे पौधों को पानी मिल गया, if you know what I mean. पौधों को पानी मिल गया। ओह सिस्टी, क्या हो क्या यार? बच्चे थोड़ी हैं 13 साल के। We can talk about sex. Sex times. Sex. New year, new books. History, English, science. During sexual intercourse,
results in fertilization by the man's sperm. Mama, मुझे नहीं जाना है 8th क्लास में. This will never work, yeah. इन्होंने कुछ रिसर्च किया भी है कि नहीं? हेलो, हाय कुशा. हाय सृष्टि. सृष्टि, तू मुझे बताने वाली थी कि बेबीज कैसे होते हैं. अच्छा सुन सुन सुन. हाँ. मैं ना बास्केटबॉल ग्राउंड में सुना था, राहुल बता रहा था पिंकी को, ठीक है, कि मैन जो होता है वो अपना राइट हैंड यूज़ करता है और वो गर्ल के यूटेरस के अंदर घुस जाता है अपना राइट हैंड लेके, ठीक है, और फिर क्या बोला था उसने, हाँ, फिर वो अपना हैंड ऐसे घुमाता है और फिर जो यूटेरस के अंदर एग्स होते हैं ना गर्ल के, वो एक एक करके ब्रेक करता है और वो एक एक करके ब्रेक करने के बाद वन बाय वन बेबीज आते हैं, ऐसे बोला था उसने. सृष्टि. हाँ. यूटेरस क्या होता है? उशाया, वो यूटेरस क्या बोला था, बायो क्लास में पढ़ा था हमने, वो स्टमक के अराउंड होता है, जो हमारे स्टमक में एक बीच में सर्कल होता है ना, उसके अंदर इनसाइड द बॉडी उसके अराउंड होता है यूटेरस. नेवल के अंदर. नेवल, हाँ, मैं वर्ड भूल गई, नेवल होता है. मम्मी, मेरे को कल से स्कूल नहीं जाना. सृष्टि छी हो, बाय. राहुल ने बोला था यार, मैंने थोड़ी बोला था. ये देख लिया, ये भी देख लिया, गर्ल ऑन गर्ल. आज मूड नहीं है यार. फेमिनिस्ट पॉर्न. मेंस प्लेनिंग वालों ने बनाया होगा ये. सी गाइस, दिस मूवी डिलीवर्स व्हाट इट प्रॉमिसेस, व्हिच इज द सेक्स एट द इंटरवल ऑफ एवरी 5 मिनट्स. उसके बाद एना प्रेग्नेंट हो जाती है. क्रिश्चियन भाई साहब इज ऑब्वियसली नॉट ओके विद इट बिकॉज ही वांट्स टू बी द ओनली बेबी इन एनास लाइफ. एंड सडनली देयर इज जस्ट टू मच हैपनिंग इन द मूवी. देयर इज किडनैपिंग. आई नीड टू ग्रैब सम बैग्स, 5 मिलियन इन कैश. फॉर्जिंग. आई डोंट हैव टाइम, आई नीड द मनी इमीडिएटली. अटेम्प्टेड मर्डर. यू सेड यू वर गोना किल हर. शी इज नॉट डेड, नॉट येट. हॉस्पिटलाइजेशन. आई कांट बिलीव आई शॉट समबडी. या 15 मिनट हो गए. वेयर आर द अननेसेसरी सेक्स सीन्स आई वाज प्रॉमिस्ड? दिस इज नॉट व्हाट आई साइंड अप फॉर. मुझे लग रहा था अभी तक दो लोग पेड़ पे उल्टे लटके हुए सेक्स करते हुए मिलेंगे मुझे. थैंकफुली फॉर ऑल द टर्कीज, मूवी हैप्पी एंडिंग पर ही खत्म होती है. गेट इट? वेरी क्लेवर जोक. बट डोंट यू थिंक द क्लाइमैक्स कुड हैव बीन बेटर? एंड दैट ब्रिंग्स अस टू द एंड ऑफ दिस एपिसोड. प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू नेटफ्लिक्स इंडिया. Otherwise, you'll have bad sex for 7 years. And this is my personal shrap. I know. If I were you, I take Sushti seriously because she is a witch. I can assure you guys. Salem mein property hai meri. Desi Sabrina se aage badhte hain. And please tell us in the comments some of the realities of sex that you may have faced. You know, awkward conversations, the revelation, sab jaan hai mujhe. Yeah. Like blowjob ki possibility se pehle. एक स्क्रंची लेकर रखिए. यस. एंड बूब्स आर नॉट ऑलवेज सेंसिटिव. ओके. या हैशटैग नॉट ऑल बूब्स. हेलो हेलो एंड वेलकम टू बहन स्प्लेडिंग. डालो ना जितने चिंतन नानी नानी ना दिल दीपो करा जा कर लियो प्यार. डालो ना ट्रेंड दैट ऑन ट्विटर. यू मीन वी शुडंट ट्रेंड दैट ऑन फेसबुक. मे बी पोस्ट अ स्टोरी ऑन इंस्टाग्राम और ऑन टिकटॉक. टिकटॉक. सीन 13 टेक 17. Pachi, why are you doing this? Go.